जल्दी जल्दी बताओ, इन तीनों गाड़ी में कौन कौन है? मेरे पास चोर है। नहीं, पुलिस में चोर नहीं हूँ। नहीं नहीं, तुम चोर हो, ये लो। ए लाल गाड़ी, तेरे पास कौन है? मेरे पास क्रिमिनल है। नहीं नहीं, पुलिस में क्रिमिनल नहीं हूँ। नहीं, तुम क्रिमिनल हो, तुम भी लो। एम्बुलेंस, तेरे पास कौन है? पुलिस, मेरे पास डॉक्टर है। हाँ, मैं डॉक्टर हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।